हेलो दोस्तों, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल शरीफ मेडिसिन्स। तो आज हम जानते हैं कि किसी बच्चे को सर्दी हो, खांसी हो, बुखार हो, सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो तो उससे ठीक कैसे किया जाता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। दोस्तों, किसी बच्चे को साथ ही साथ ये 4 सिचुएशन देखने को मिल रही है तो आप कुछ भी मत कीजिए। एक 4 सिरप लाइए जिसका नाम, पहली सिरप जो है ना, वो टैक्जिम 40। ये एक एंटीबायोटिक सिरप है। इसको पानी में मिलाकर पिलाया जाता है और इसी के साथ आपको वाटर भी मिलेगा। तो इसे 2 साल के बच्चे से लेकर 7 साल के बच्चे को 5 ml या 6 ml डाला जाए। और इसकी ये जो अंदर से बुखार है ना, वो भी कम हो जाएगी और साथ ही साथ वायरल फीवर जैसी कंडीशन भी इसे ठीक हो जाएगी। और दूसरी सिरप P250 सिरप 2 साल के बच्चे 3 ml और 5 साल के बच्चे 6 ml और 7 साल के बच्चे 6 ml ऐसा डाल लिए। जो ये बुखार है ना, इससे कम हो जाएगी। और किसी बच्चे को खांसी हो, ये सूखी खांसी हो या बलगम वाली खांसी हो तो आप एक ही सिरप यूज़ करें जिसका नाम है चेरी कफ सिरप। इसे 2 साल के बच्चे को 5 ml और 6 साल के बच्चे को 7 ml और 7 साल के बच्चे को 10 ml डालिए। जो इसकी खांसी है ना, वो तुरंत कम हो जाएगी। और सर्दी के लिए फेब्रिक्स प्लस AF सिरप, इसे 2 साल के बच्चे को 3 ml और 5 साल के बच्चे को 6 ml और 7 साल के बच्चे को 6.5 ml डालिए। ये जो सर्दी है ना, इसकी कम हो जाएगी। साथ ही साथ न्यूप्लेजर लगाइए जिसका नाम है डियोलिन और बुडोकाट। इसे सुबह शाम लगाइए। 2 साल के बच्चे को एक डियोलिन और एक बुडोकाट लगाइए। ऐसे ही वीडियोस पाने के लिए सब्सक्राइब टू शरीफ मेडिसिन्स।